वापस कर। अरे स्पीकर से आने क्या ना हो। वो ब्लैंक मेरे को थोड़ा ब्लैंक चाहिए थोड़ा टाइम में यार। अबे नहीं यार ये बहुत खराब वॉल्यूम है। नहीं ए चूजे तेरा स्पीकर दूसरा कुछ स्पीकर लगा ना सनी। अरे यार सीरू क्या पे तो लेना लैपटॉप वहाँ से। तो उसका स्पीकर ऑन करना। किसका? अबे इसमें वो YouTube से बराबर नहीं आ रहा है यार, वॉल्यूम भी बहुत लो है। तेरा वॉल्यूम फास्ट है ना इसका, तेरा बात कर फास्ट बड़ा है यार, वही समझ नहीं आ रहा।